दोस्तों बहुत समय से ना एक रूमर्स फैल रही थी कि थॉर लव एंड थंडर में हमें एक्समैन के मेंबर्स या फिर स्टॉर्म का कैमियो दिख सकता है। तो दोस्तों इसी को लेके माई टाइम टू साइन वालों ने कंफर्म किया है कि इस फिल्म में स्टॉर्म का या फिर एक्समैन का कोई भी कैमियो नहीं है। तो दोस्तों ऐसे ही अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।